बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? आज हम बनाएंगे स्किन ग्लोइंग सैलड। सैलड बनाने के लिए खीरा लेंगे हम, मूली लेंगे हम, गाजर लेंगे, टमाटर लेंगे, सेब लेंगे, बंद गोभी लेंगे, अनार लेंगे हम। ये सैलड आप हर रोज़ खाएं, आपकी स्किन ग्लोइंग और शाइनिंग करेगी। तमाम फलों और सब्जियों को मैंने चॉप कर लिया है। पुदीने के चंद पत्ते लिए हैं मैंने, उनको भी बारीक काट लिया है। तमाम सब्जियों और फलों को हम एक डिश में शामिल करेंगे। अब इसमें हम काली मिर्च शामिल करेंगे। अपने टेस्ट के मुताबिक आप शामिल कर सकते हैं। विनेगर लेंगे या फिर हम लेमन जूस भी ले सकते हैं। ऑलिव ऑयल या वेजिटेबल ऑयल शामिल कर सकते हैं। काला नमक लेंगे हम, चीनी लेंगे हम। तमाम चीज़ें अपने टेस्ट के मुताबिक आप शामिल करें। सब चीज़ों को मिक्स किया। ये देखिए जी, स्किन ग्लोइंग सैलड हमारा तैयार है। बहुत ही आसान है, आप भी घर में बनाइएगा और बताइएगा कैसा बना। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिएगा। इजाज़त